भाई लोग, तो हमारा जर्मन शेफर्ड दोबारा ये ठीक हो गया है, बिल्कुल पूरी तरीके से तंदुरुस्त है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से ये खेल रहा है और किस तरीके से ये एक्टिव है। इसकी बीमारियां आप लोगों के थोड़े से सपोर्ट से ठीक हो चुका है, और कुछ हमने भी मेहनत किया है इसको काफ़ी हाइजीन मेंटेन करने में, और इसी वजह से ये आज इतना खेल रहा है और स्वस्थ है। खाना भी आजकल सही से खा रहा है, और आप लोग देख ही सकते हो किस तरीके से ये काट रहा है। इसके दांत निकलते तो ऐसे ही काटता है। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना अगर आप किसी के पास जर्मन शेफर्ड हो।